أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله كما هو أهله الحمد لله من أول الدنيا إلى فنائها ومن الآخرة إلى بقائها الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين دعاء سلامتي امام زمانہ بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وعلى محمد اما بعد فقد قال الله تعالى في القران بسم الله الرحمن الرحيم ان عده الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والارض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم صلوات على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد قرآن محترم گفتگو کے لیے آج جو موضوع رکھا گیا تھا وہ ماہ مبارک رجب کے عنوان سے اور اسی کی ذیل کے اندر دو تین باتیں اکثر باتیں آپ نے یقینی طور پر سنی ہوئی ہوگی دو تین روایتیں ہیں جو تفصیلی روایتیں ہیں جو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ تک پہنچائی جائیں تاکہ ماہ مبارک رجب کے اعمال کے اعتبار سے اور ماہ مبارک رجب کی خصوصیات کے اعتبار سے ہماری معرفت کے اندر کچھ اضافہ ہو سکے قرآن کریم کی جس آیت کو سرنامہ کلام کے طور پر پیش کیا گیا سورہ مبارکہ توبہ قرآن مجید کا نواں سورہ ہے اور اس کی آیت نمبر 36 مہینوں کی جو تعداد ہے اس کے اعتبار سے بعض اوقات ذہن میں آتا ہے کہ یہ مہینوں کی تعداد کب رکھی گئی کیسے رکھی گئی خود قرآن کریم اس کو ایڈریس کرتا ہے سورہ مبارکہ توبہ کے اندر آیت نمبر 36 کے اندر اِنَّ عِدَّتُ الشُّهُورِ عِنْدَ اللَّهِ اِثْنَا عَشَرَ شَهْرًا کہ مہینوں کی تعداد اِنَّ عِدَّتُ الشُّهُور تعداد مہینوں کی عِنْد اللَّهِ خدا کی بارگاہ میں مہینوں کی تعداد کتنی ہے اِثْنَا عَشَرَ شَهْرًا 12 ہے اور یہ کب سے ہے فی کتاب اللہ خدا کی کتاب میں اس کو لکھا گیا ہے یوم خلق السماوات والارض کہ جب سے پروردگار عالم نے زمین اور آسمان کو خلق کیا ہے مہینوں کی تعداد 12 ہی ہے منہا اربعۃ حرم اور اس میں 4 مہینے محترم ہیں احترام والے ہیں ذالک الدین القیم اور یہی مستحکم دین ہے قرآن کریم کی ایک ظاہری تفسیر ہے اور ایک باطنی تفسیر ہے یقینی طور پر ظاہر کے اعتبار سے انسان بے شمار مطالب لے سکتا ہے لیکن باطن کے اعتبار سے جو حقیقی بات ہے وہ ائمہ طاہرین کے در سے ملے گی کسی اور مقام سے نہیں ملے گی تو جو ظاہری تفسیر ہے وہ ہماری جس کو کہتے ہیں تشنگی کو دور کرنے کے لیے کافی ہے کہ مہینوں کی تعداد 12 ہے اس میں 4 مہینے محترم ہیں جو ظاہری تفسیر ہے اور اس اعتبار سے بھی منطبق ہو جاتی ہے کہ آپ نے یقینی طور پر سنا ہوگا کہ زمانے جاہلیت کے اندر کچھ مہینے ایسے ہوا کرتے تھے کہ جن کو احترام کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا جس کے اندر جنگ و جدال نہیں ہوتا تھا جس کے اندر فساد نہیں ہوتا تھا جس کے اندر جنگیں نہیں کی جاتی تھی اگر فرض کیجئے کوئی جنگ ہو رہی ہوتی تھی اور یہ مہینہ داخل ہو جاتا تھا تو ان کو روک کر جنگوں کو روک دیا جاتا تھا کہ اب اس کے ختم ہونے کے بعد جو اس کو دوبارہ کنٹینیو کیا جائے گا
या इस वक्त कम से कम इन तमाम चीज़ों को पोस्टपोन कर दिया जाएगा। वो चार महीने कौन से हैं अगर इस आयत की ज़ाहरी तदबीर के अतबार से देखा जाए कि महीनों की तादाद 12 है, 12 में से चार मोहतरम है, वमिनहा अरबातुन हुरुम, चार इनमें से ऐसे हैं कि जिनकी हुरमत है। अब वो चार कौन से हैं? उन चार महीनों के अंदर जो सबसे पहला महीना है वो है माह मुबारक रजब, दूसरा महीना है माह मुबारक ज़िलक़ादा, तीसरा महीना है माह मुबारक ज़िलहज्जा और चौथा महीना है माह मुबारक मुहर्रम। और इसी चीज़ को दलील बनाया था हमारे आठवें इमाम इमाम अली बिन मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम ने। जब रियान बिन शबीब की जो रिवायत आप अक्सर और बेशतर माह मुहर्रम के इब्तिदा के अंदर सुनते हैं कि जब रियान आए, दाखिल हुए मौला के पास, पहली मुहर्रम का दिन था, मौला के घर में आवाज़ें सुनी, गिरिया उजारी की, और जब मौला के पास मुलाकात की है तो मौला ने सवाल किया कि रियान कौन सा महीना है? कहा मौला मुहर्रम का महीना है, पहला दिन है। उस वक्त मौला ने बेशुमार बातें की जो हमारे यहाँ मशहूर भी हैं, आप सुनते भी हैं, और हक़ यह है कि माह मुहर्रम से पहले भी इन चीज़ों को डिस्कस किया जाए कि रियान अगर रोना चाहते हो तो हक़ है कि हुसैन इब्न अली पर गिरिया किया जाए, और बेशुमार बातें उस रवायत के अंदर मौजूद थी। उसी के अंदर इमाम ने इस बात को दलील के तौर पर पेश किया था कि ए रियान, ये मुहर्रम का महीना वो महीना है कि जो हुरमत वाले महीनों में से है, जिनमें इस्लाम से कबल ज़माने जाहिलियत के अंदर लोगों से जंग नहीं की जाती थी, कत्लो कताल नहीं किया जाता था, लेकिन ये क्या ज़माना है कि मेरे जद को मुहर्रम के महीने के अंदर ज़िबह किया गया और बेदर्दी के साथ शहीद किया गया। तो चार महीने हैं कि जिनका एक एहतराम कबल इस्लाम भी था, एक माह मुबारक रजब, एक माह मुबारक ज़िलक़ादा, माह मुबारक ज़िलहज्जा और माह मुबारक मुहर्रम। ये तो एक ज़ाहरी तफसीर हो गई इस आयत का एक टुकड़ा। दूसरा टुकड़ा जिसकी वजाहत खुद सादिक आले मोहम्मद इमाम जाफर सादिक अलैहि सलातो वसलाम ने, फरमाएं कि जब इमाम की खिदमत में कोई शख्स आया और एक मरतबा आकर सवाल किया कि मौला इस आयत से मुराद क्या है, इस आयत का मतलब क्या है, ज़ाहिरी तफसीर और एक बातिनी तफसीर। कुरान के 70 बवातिन हैं बाज़ रिवायत की बुनियाद पर, एक एक आयत की 70-70 तफासिर मौजूद है, और दर अहल बैत से मुख्तलिफ तफसीरें हमें मिली हैं। तो इमाम ने फरमाया कि ये जो मतलब है इसका कि इन्ना इद्दत अश्शुहूर इंदल्लाह इस्ना अशारा शहरन, के परवरदिगार आलम की बारगाह में महीनों की तादाद 12 है। 12 से मुराद आया ये महीनों की तादाद है या महीनों के अलावा परवरदिगार आलम कुछ बताना चाहता है? यौम खलक समावात वलर्ज, के जब से परवरदिगार आलम ने ज़मीन और आसमान को खल किया है। मिनहा अरबातुन हुम, इसमें चार मोहतरम हैं। ज़ालिकद दीनुल क़य्यिम, और यही मुस्तहकम तरीन दीन है। यानी अगर एक लम्हे के लिए सोचा जाए इस उनवान से कि ये 12 महीने मुस्तहकम तरीन दीन है, इसको किस तरीके से हम समझने की कोशिश करेंगे, बाज़ोकात इंसान परेशान होता है। एक तावील ये की जा सकती है कि इन 12 महीनों के अंदर तमाम अइम्मे तहरीर की मखसूसियाँ हैं, विलादत है, शहादत है, इसके ज़रिए से दीन मिलता है, ठीक है, एक तावील ये की जा सकती है, लेकिन दिलो दिमाग को तसल्ली नहीं होती कि आया ये मुराद है या कुछ और मुराद है। तो इमाम के पास आकर सवाल किया, इमाम ने फरमाया कि अब जो मतालिब उलमा ने लिखे हैं उनका सिर्फ खुलासा आपकी समातों की नज़र करूँ ताकि उस इमाम के मतलब को हम समझने की कोशिश कर सकें कि जब ज़मीन व आसमान को पैदा किया अभी दिन रात का तस्वर मौजूद नहीं था। महीने का तसव्वुर कब मुतहक्किक़ होता है कि जब दिन और रात मिलकर एक दिन पूरा वजूद में आए, 24 घंटे वजूद के अंदर आए, और इस तरह के 30 दिन गुजर जाएं तो फिर महीने का वजूद तसव्वुर के अंदर आता है। जब ज़मीन और आसमान को पैदा किया उस वक्त दिन और रात का तसव्वुर उस उनवान से मौजूद नहीं था। इसका मतलब यह है कि अगर महीने की बात की जा रही है तो अभी दिन रात का तसव्वुर ही मौजूद नहीं, तो फिर महीने की बात किस उनवान से है? अब समझाने की कोशिश की उलमा ने कि इसका मतलब यह है कि इमाम कुछ और बतलाना चाह रहे हैं कि महीने और दिन इसकी ताबीर कुछ और है, ये 12 कुछ और हैं। अब यहाँ पर उलमा ने ताबीर की कि शहर का एक माना अरबी लुगत के एतबार से ये भी किया जाता है कि आलिम। तो अगर अब इस एतबार से तदबीक किया जाए तो इस उनवान से समझने की कोशिश करें कि मौला गोया बतलाना चाहते हैं कि इन्ना इद्दत शहूर है, यानी आलिमों की तादाद परवरदिगार आलम की बारगाह में जब से ज़मीन व आसमान खल्क किया 12 ही आलिम थे, जो उस वक्त से थे कि जब परवरदिगार आलम ने खलकत आसमान और ज़मीन को रखा था। वमिनहा अरबातुन हुरुम, और इनमें चार मोहतरम थे, यानी 12 ऐसे आलिम कौन। जब इमाम से पूछा कि मौला ये 12 कौन थे, फरमाया कि हम अइम्मे ताहिरीन की ज़वात अक़दस वो है कि जिनको परवरदिगार आलम ने सबसे पहले, कि 12 की तादाद 12 अइम्मा की तादाद है,
जो हिदायत का मरकज है, वमिन हा अरबातुन हो, इनमें चार मोहतरम हैं। अब ये भी एक सवाल है कि चार, बारह में से, बारह इमामों में से चार किसको मोहतरम करार दिया गया। अब यहाँ पर बात ये नहीं है कि फ़ला मोहतरम नहीं है, फ़ला मोहतरम है। यहाँ पर एक ख़ास ताबीर इस्तेमाल की गई कि इन बारह में से भी चार मोहतरम हैं। जब इमाम से पूछा गया मौला वो चार कौन है, क्या वो चार वो हैं कि जिनके नाम अली के नाम से शुरू होते हैं, क्योंकि खुद खुदा का नाम अली है। लिहाजा चार अइम्मा के जिनके नाम अली से शुरू होते, वमिनहा अरबातुन हुरम, ये चार मोहतरम हैं इन बारह में, इनका ख़ास एक एहतराम है। यानी अली इब्न अबी तालिब, अली इब्न हुसैन, अली इब्न मूसा रज़ा, अली इब्न मोहम्मद अल हादी, जिनकी आज विलादत का दिन भी है। एक मरतबा दुरूद पड़ी मोहम्मद वाले मोहम्मद का। फिर जो आयत का अलग टुकड़ा है, इसको समझाने के लिए ये बाकायदा तौर पर दलील बनती है कि ज़ालिका दीनुल क़य्यिम, यही मुस्तहकम तरीन दीन है। अगर इन बारह से मुतमस्सिक रहोगे तो दीन पर बाकी भी रहोगे और दीन के साथ मुतमस्सिक भी रहोगे। अगर इन बारह से दूर हो गए या इन बारह के अलावा किसी और का इजाफा कर दिया तो दर हकीकत गुमराही के दलदल के अंदर चले जाओगे। अब माह मुबारक रजब के अतबार से जो आयत का ज़ाहरी पहलू हम आपके साथ डिस्कस कर रहे थे कि बारह महीने हैं और बारह महीनों में चार महीनों का ख़ास एहतराम है, जिसमें इब्तिदा है माह मुबारक रजब से। माह मुबारक रजब की मखसूसियों के अतबार से यकीनी तौर पर ये सारी चीज़ें आपके जहनों के अंदर महफूज होंगी कि माह मुबारक रजब के अंदर किसकी विलादत है, किसकी शहादत है, कौन कौन से ख़ास अयाम हैं। अइम्मे ताहिरीन की विलादतें भी हैं, अइम्मे ताहिरीन की शहादतों के अयाम भी इसके अंदर ख़ास तौर पर मौजूद हैं और बहुत सारे अहम ओकेजन इस माह मुबारक के अंदर मौजूद है। खसूसी तौर पर अमीर कायनात की विलादत माह मुबारक रजब के अंदर, 13 रजब का दिन खाने खुदा के अंदर अमीर कायनात की विलादत का दिन, और उसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट तरीन जो दिन है वो है यौम मबास, 27 रजब का दिन, जब पैगम्बर गोया ऐलान रसालत करने ज़ाहरी एतबार से जब मबूस ब रसालत हुए। इमाम अली नकी के ही जुमलों से अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए माह मुबारक रजब के दो तीन जो अहम तरीन अमाल हैं उनके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे कि इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम एक मरतबा दुरूद पढ़ी मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। इस महीने का एक अहम तरीन अमल है माह मुबारक रजब के अंदर रोज़ा रखना, और इमाम से ही आकर सवाल किया गया और इमाम ने पूरे साल के अंदर जो अहम तरीन रोज़ों की फहरिस्त है वो बतलाई। चार रोज़े हैं, मशहूर मारूफ रिवायत कि इमाम के पास एक शख्स आया और इमाम से आकर सवाल किया तो इमाम ने फरमाया कि चार रोज़े हैं जो पूरे साल के अंदर रखे जाने चाहिए और इसी से दलाइल बनते हैं बहुत सारे मुस्तहब रोज़ों के अतबार से। इमाम ने फरमाया कि पहला रोज़ा जो रखना चाहिए, जिसकी खास एक ताकीद है, वह है 17 रबीउल अव्वल का रोज़ा, कि जिस दिन पैगम्बर खुदा की विलादत हुई। दूसरा रोज़ा पहला रोज़ा 17 रबीउल अव्वल का रोज़ा, दूसरा रोज़ा फरमाया 27 रजब का रोज़ा यौम मबास का रोज़ा, तीसरा रोज़ा 25वीं ज़िक़ादा यानी यौम दाहुल अर्ज उसका रोज़ा, और फिर फरमाया चौथा रोज़ा जो है वो है यौम गदीर का रोज़ा, कि जब परवरदिगार आलम ने नेमतों को तमाम किया और खुदा इस दीन से राज़ी हुआ। तो रोज़े के अतबार से एक रिवायत जो इमाम मासूम ने हम तक पहुँचाई। अब इस माह मुबारक की अगर हम आमाल के अतबार से एक फहरिस्त को बनाना चाहें तो ख़ास तौर पर जो तीन वाज़ह तरीन चीज़ें नज़र आती हैं, और ये सब चीज़ें आपके इल्म के अंदर हैं, सिर्फ एक तकरार है, एक गोया रिपीटेशन है, एक रिमाइंडर है कि हम मुतवज्जे रहें मुसलसल इन चीज़ों की जानिब, के तीन चीज़ें हैं जो इस माह मुबारक के अंदर ख़ास तौर पर फोकस की गई कि इंसान मुतवज्जे रहे इसकी जानिब। पहली चीज़ माह मुबारक का रोज़ा, जिसको हम आखिर में डिस्कस करेंगे। दूसरी चीज़, इस माह मुबारक के अंदर परवरदिगार आलम की बारगाह में बार बार इस्तग़फ़ार और तौबा करना, खुदावंद मुतआल से तलब मग़फ़िरत करना, परवरदिगार आलम से आतिश जहन्नुम से आज़ादी को तलब करना, परवरदिगार आलम की बारगाह में बार बार इस अंदाज़ से जाना कि परवरदिगार इस महीने के अंदर जो है वह हमें माफ़ कर दे। लिहाजा जो दुआएं मिलती हैं वह आप पढ़ते भी हैं, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजबिन व शाबान, कि परवरदिगार इस माह मुबारक रजब और शाबान को हमारे लिए बाबरकत करार दे और हमें रमज़ान तक पहुँचा दे। दर हकीकत एक तैयारी है जो परवरदिगार आलम माह मुबारक रमज़ान के लिए स्टार्ट करा रहा है कि माह मुबारक रजब को गुजारो, माह मुबारक रजब से माह मुबारक शाबान की तरफ जाओ, माह मुबारक शाबान से माह मुबारक रमज़ान की तरफ जाओ। अब यहाँ पर जो सीक्वेंस भी नज़र आता है, अगर आप रिवायतों के जुमले उठाकर देखें तो इस महीने को खुदा का महीना भी करार दिया गया,
और बाज़ उलमा इस अंदाज़ से ताबीर करते हैं कि ये महीना अमीर कायनात का महीना है, चूँकि इस महीने के अंदर अमीर कायनात की विलादत है। दोनों तरतीबें रवायतों के अतबार से नज़र आती हैं कि मासूम का जुमला है कि ये महीना परवरदिगार आलम का महीना है। शाबान के अतबार से ख़ास तौर पर रवायत के जुमले हैं कि पैगम्बर फरमाते हैं ये मेरा महीना है, और माह मुबारक रमज़ान के अतबार से जुमला मिलता है कि ये मेरी उम्मत का महीना है या ख़ुद परवरदिगार आलम का महीना है। तो तीन तरतीबें इस अनुमान से मिलती है। एक तरतीब ये है कि रजब खुदा का महीना, शाबान पैगंबर खुदा का महीना और रमज़ान उम्मत का महीना। एक तरतीब इस अनुमान से मिलती है कि रजब अमीर कायनात का महीना, शाबान पैगंबर खुदा का महीना और रमज़ान परवरदिगार का महीना। तो तीनों तरतीबों को अगर आप उलट पुलट कर भी इस अंदाज से समझने की कोशिश करें तो खूबसूरत ताबीर बनती है जो खुतबा के लिए भी इस्तेमाल की जाती है और अक्सर इससे इस्तेफादा करते हैं कि दर हकीकत दोनों तरफ से परवरदिगार आलम ने पैगाम दिया कि अगर परवरदिगार तक पहुँचना है तो बीच में अगर कोई वास्ता होगा तो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता है। और अगर पैगंबर के दर तक पहुंचना है तो वो हतमन वो दर है कि जो अमीर कायनात का दर है, यानी दर हकीकत अगर पैगंबर तक पहुंचना है तो अली के दर पर पहुंचो, और जब पैगंबर के दर पे पहुंचोगे तो खुदा के दर पर पहुंचोगे। अगर महीनों की तरतीब से अगर देखा जाए, रजब पैगंबर खुदा का महीना नहीं बल्कि अमीर कायनात का महीना, शाबान पैगंबर खुदा का महीना, रमज़ान खुदा का महीना, यानी तरतीब ये बनेगी कि पहले दर अली इब्न अबी तालिब पर आए, फिर दर अली इब्न अबी तालिब के दर से पैगंबर खुदा के दर पर जाए, और पैगंबर खुदा के दर से परवरदिगार आलम की बारगाह में जाए। तो एक सीक्वेंस इस उम्मान से रवायतों के अंदर नज़र आता है। तो पहली चीज़ जो इस महीने के अंदर है वो माह मुबारक का रोज़ा, दूसरी चीज़ इस्तग़फ़ार। अब इस्तग़फ़ार के अतबार से ख़ास तौर पर बाकायदा तौर पर रवायतों के ख़ास टुकड़े मौजूद हैं कि जिसके अंदर ये जुमले मिलते हैं कि इंसान मुतवज्जे रहे इस महीने के अंदर और खुदावंद मुताल की बारगाह में बार बार इस्तग़फ़ार करता रहे। और इस हवाले से रवायतें बाकायदा तौर पर मौजूद हैं कि मासूमीन के जुमलों के अंदर मिलते हैं कि अगर कोई शख्स परवरदिगार आलम की बारगाह के अंदर, अब ये रिवायत मासूम से वारिद हुई है कि माह मुबारक के रजब के महीने में सुबह शाम 70-70 मरतबा, यानी सुबह भी और शाम को भी। अब इस वही बात है कि इंसान कोशिश करे जब उससे मौका मिले, परवरदिगार आलम ने हर तरह की अपॉर्चुनिटीज़ उसके लिए रखी हुई इस माह मुबारक के अंदर। कोई इतना मुश्किल काम नहीं है, चलते फिरते उठते बैठते इंसान इन चीज़ों को अपनी आदत के अंदर इस माह मुबारक के अंदर ला सकता है और इसको प्रोलॉन्ग करके पूरे साल तक अपनी एक आदत बना सकता है। कि रिवायत के जुमले के जो शख्स माह मुबारक रजब के महीने में सुबह शाम 70-70 मरतबा अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैह पढ़े और परवरदिगार आलम से मगफ़रत तलब करे, और अगर इस महीने के अंदर उससे कज़ा आ जाए, खुदावंद मुताल की बारगाह में चला जाए, तो परवरदिगार इस महीने की बरकत की वजह से न फ़कत उससे राज़ी होगा बल्कि आतिश जहन्नुम भी उसे न छुएगी, परवरदिगार आतिश जहन्नुम को उस पर हराम करार दे देगा। इसी तरीके से रजब के पूरे महीने के अंदर एक ख़ास तस्बीह वारिद हुई है जो मफातिल जिनान के अंदर भी तहरीर है कि अस्तग़फिरुल्लाह ज़ल जलाल वल इकराम मिन जमीअ ज़ुनूब वल आसाम। पूरे महीने के अंदर अगर 1000 मरतबा पढ़ ले, यानी अगर 30 दिन हैं तो 30 दिन के अतबार से अगर रोज़ाना की बुनियाद पर भी वो तरतीब बना ले 30 मरतबा ही पढ़ने की, तो कम से कम 900 मरतबा तो इसी अंदाज से हो जाता है। एक तस्बीह भी अगर पढ़ ले, 1000 मरतबा अगर पूरे महीने के अंदर एक मरतबा पढ़ ले, तो परवरदिगार आलम उसे बख्शिश अता करेगा। इस तरह की रवायतों के जुमले मौजूद हैं। फिर इसी उनवान से एक और जुमला जो रवायतों के अंदर मिलता है कि जो शख्स माह मुबारक के रजब के अंदर इस्तग़फ़ार पढ़ता रहता है, परवरदिगार आलम उसके गुनाहों की मगफ़रत कर दिया करता है। और ये महीना ही मगफ़रत का महीना है, और इस मगफ़रत को एक ताबीर जो पैगंबर ने एक वाक़े के अंदर इस्तेमाल की है, कुतुब तवारीख़ के अंदर एक जो है वो वाक़ा मिलता है, बिहार और अनबार के अंदर ये वाक़ा मौजूद है कि ख़त्मी मरतबा अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कि पैगंबर अपने असहाब के साथ एक मरतबा एक जगह से गुजरे और कब्रिस्तान करीब था, कब्रिस्तान के पास से पैगंबर गुजरे, और जब मकबरा करीब आया पैगंबर रुकते चलते चलते रुक गए, और जब रुके तो किसी ने सवाल किया कि या रसूलल्लाह मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, आपके इस जगह पर रुकने की वजह क्या है, इन कबूर के पास इस मकबरे के पास आपके रुकने की वजह क्या है। जब पैगंबर की जानिब उसने देखा, फबका रसूलल्लाह, पैगंबर रोने लगे, बका अन शदीदा, शिद्दत के साथ पैगंबर ने गिरिया किया। वो शख्स कहता है कि जब हमने पैगंबर को गिरिया करते हुए देखा तो हम भी गिरिया करने लगे। अभी हम रोने से फारिग भी नहीं हुए थे कि एक मरतबा पैगंबर ने जुमला फरमाया, जिस रावी ने इस रवायत को नकल किया उसका नाम है फौबान,
कि पैगंबर ने फरमाया या सौबान हा उलाई युअज़्ज़िबून फी क़ुबूरिहिम, परवरदिगार आलम इन लोगों को इनकी कब्र के अंदर अजाब दे रहा है और मैं इनके गिरिया उजारी को सुन रहा हूँ, लिहाजा मुझे भी गिरिया हो रहा है। अब परवरदिगार आलम ने इनके ऊपर रहम कर दिया है, मैंने परवरदिगार आलम से दुआ की है कि परवरदिगार इनके अजाब के अंदर तख़फ़ीफ़ कर दे। फिर पैगंबर ने जुमला इरशाद फरमाया और वह जुमला बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, फरमाया फ़लौ सामू हा उलाए अय्याम रजब वक़ामू फ़ीहा मा अज़्ज़बू फ़ी क़ुबूरिहिम, अगर इन लोगों ने अपनी ज़िंदगी के अंदर माह मुबारक रजब के अंदर रोज़े रखे होते और क़याम किया होता तो परवरदिगार आलम इस अज़ाब से भी इनको निजात देता, इस अज़ाब के अंदर भी इनको गिरफ़्तार ना करता। इसका कतन ये मतलब नहीं कि माह मुबारक रजब के अंदर रोज़े ना रखने वाला अज़ाब में गिरफ़्तार होगा, यानी कुछ बहुत सारे अज़ाब ऐसे होंगे जो इंसान के लिए लिखे गए होंगे लेकिन माह मुबारक रजब की इबादत, माह मुबारक रजब के रोज़ों और माह मुबारक रजब के क़याम के सबब परवरदिगार आलम उस अज़ाब को भी दूर कर देगा कि जो अज़ाब उसके मुकद्दर के अंदर लिखा होता है। फिर मासूम ने दो तीन और जुमले फरमाए कि अगर कोई शख्स माह मुबारक रजब के अंदर रोज़ा रखता है, रात भर इबादत करता है और उसका मकसद परवरदिगार आलम की ज़ात की खुशनूदी होता है तो परवरदिगार आलम हज़ार साल की इबादत उसके नामे आमाल के अंदर लिखता है, दिन को रोज़े रखने वाला करार देता है, रात को इबादत करने वाला करार देता है। और अगर कोई शख्स दिन में रोज़े रखे रात में क़याम करें तो परवरदिगार आलम उसे वैसा अजर देगा जैसे उसने हज़ार हज और हज़ार उम्रा को अंजाम दिया। तो ये वो रिवायत है जो ख़ास तौर पर इस उन्वान से मिलती है कि इस माह मुबारक के अंदर इंसान कोशिश करे परवरदिगार आलम की बारगाह में तौबा करने की। दूसरी चीज़ हमने बताया आपके सामने इस्तग़फ़ार। तीसरी चीज़ इस माह मुबारक के अंदर सदक़ा देना, ख़ास तौर पर ताकीद है कि इस माह मुबारक के अंदर इंसान कोशिश करे और अपने माल में से खुदावंद मुताल की बारगाह के अंदर खर्च करे और परवरदिगार आलम की बारगाह में खुशनूदी के लिए परवरदिगार की इस अमल को अंजाम दे कि सदक़े को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाए। उमूमी तौर पर माह मुबारक रजब के अलावा भी इसकी ख़ास ताकीद मौजूद है। अब हम आएँ इस मौजू की तरफ कि माह मुबारक रजब के अंदर रोज़ा रखने की जो बातें की गई हैं उसके हवाले से रवायतों के अंदर क्या चीज़ें मिलती हैं। एक मरतबा दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। माह मुबारक रजब का रोज़ा जो है इब्तिदा के लिबास से आपने रिवायतें सुनी हैं, बहुत सारी चीज़ें शेयर आपने सोशल मीडिया के ऊपर भी देखी होंगी, बेशुमार रिवायतें मौजूद हैं और कुतुब तवारीख बाकायदा भरी पड़ी है, एक पूरी किताब है बाकायदा तौर पर शुहूर सलासा के अतबार से, तीन महीनों के अतबार से माह मुबारक रजब शाबान और रमज़ान फ़ज़ाइल अशहर सलासा एक किताब मौजूद है, नेट के ऊपर भी मौजूद है अगरचे के अरबी के अंदर है, अगर उसको भी देखा जाए तो बाकायदा तौर पर रजब के अतबार से रवायतें मौजूद हैं, शाबान के अतबार से रवायतें मौजूद हैं और फिर माह मुबारक रमज़ान के अतबार से भी रवायतें मौजूद हैं। माह रजब के अतबार से सिर्फ़ रोज़ा रखना इतनी ताकीद है कि शौक़ दिलाया गया है कि इंसान रोज़ा रखे, इस्तग़फ़ार तलब मग़फ़िरत आतिश जहन्नुम से आज़ादी और रोज़ा, ये इन दो चीज़ों पर ख़ास तौर पर ताकीद है। यानी अगर हम इस बात को यूँ भी समझने की कोशिश करें कि जो माह मुबारक रजब की दुआ है जो आप अक्सर पढ़ते हैं, तर्जुमा भी आपके सामने वाज़ है, पूरा एक पैगाम है और दर हकीकत इंसान को मुतवज्जे किया गया है कि इंसान खुदा से मांगता है किस अंदाज़ से मांगता है, परवरदिगार कितना देता है, इंसान खुदा को कितना दे रहा होता है, वो बेनियाज ज़ात है लेकिन उसके बावजूद इंसान जो खुदा की बारगाह में पेश कर रहा होता है वो परवरदिगार आलम की अता के मुकाबले के अंदर सिफर है, यानी वो चीज़ ऐसी है ही नहीं कि जिसके बदले में उसे कुछ मिल सकता हो, ये परवरदिगार आलम की अता है कि परवरदिगार आलम ने उसे इतना अता किया। यानी जो दुआओं के जुमले हैं यामन अर्जू हो लिकुल्ले खैर व आमनु सखतो इंदा कुल्ले शर, मशहूर दुआ है आप लोग पढ़ते हैं, क्या है वो परवरदिगार के जो हमारी उम्मीद है हर भलाई के अंदर, व आमनु सखतो इंदा कुल्ले शर, हर परेशानी के अंदर अगर हम अमान चाहते हैं तो किसके पास जाते हैं, खुदा के पास जाते हैं। अब यहाँ पर जो जुमला है वो बहुत इंपॉर्टेंट तरीन जुमला है कि या मैं युअतिल कसीरा बिल खलील, ए परवरदिगार जो कसीर आता करता है कलील के बदले में, यानी हम जो दे रहे हैं उसकी कोई हैसियत है ही नहीं, उसकी कोई औकात है ही नहीं, ना वो अमल के अतबार से मुकम्मल है मुहकम है, ना वो खलूस के अतबार से मुहकम है मुकम्मल है, ना वो क्राइटेरिया के अतबार से जो खुदा चाहता है उसके अतबार से मुकम्मल है,
या मैं युअतिल कसीर बिल कलील, हम तो परवरदिगार के हम तो सना कर रहे हैं, परवरदिगार तू वो है जो कसीर अता करता है किसके बदले में, कलील के बदले में। यानी इंसान इस बात को सोचे कि अगर खुदावंद मुताल ने ये पैमाना रखा होता है कि जितना दोगे उसके एतबार से ही मिलेगा, तो इंसान कहाँ पर जाकर स्टैंड कर रहा होता, ना ये नेमतें होती ना ये आसाइशें होती। दर हकीकत चूँकि बेनियाज ज़ात है, उसे ज़रूरत नहीं, वो कहता है कि तुम थोड़ा भी दोगे मैं तुम्हें दूंगा। और मासूमीन की रिवायत के अंदर जो हम पढ़ते हैं दुआ इफ्तिताह के अंदर या मुख्तलिफ दुआओं के अंदर जो जुमले हैं जिनका खुलासा ये कि परवरदिगार हम तुझसे तेरे कलील का सवाल करते हैं, तेरा कलील हमारे लिए कसीर के बराबर है। तो ऐ मेरे परवरदिगार तू वो है जो हमें कसीर अता करता है कलील के बदले में, हमारा अमल इस काबिल नहीं है। चौथे इमाम की दुआ है अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका माला अस्तहिक्कुहु, ऐ मेरे परवरदिगार मैं तुझसे वो सवाल करता हूँ जिसका मैं इस्तहकाक नहीं रखता, मैं काबिल ही नहीं कि मुझे ये चीज़ अता किया जाए, उसके बावजूद मैं तुझसे सवाल करता हूँ। तो परवरदिगार वो है जो कलील के बदले में कसीर दे रहा है। एक बहुत ही खूबसूरत वाकया, पैगंबर खुदा की बारगाह में एक शख्स आया और एक मरतबा आकर सवाल किया इस उनवान से कि बाज़ औक़ात हमारे यहाँ एक जो तसव्वुर मौजूद है, और बहरहाल चाहे वो कोई भी कम्यूनिटी हो, एक तसव्वुर हमारे यहाँ शॉर्टकट का तसव्वुर हर जगह पर है। हम चाहते हैं कि छोटे से छोटे वक्त के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो जाए। जो इबादतों का हमारा एक महवर है, इबादतों का एक तसव्वुर जिसको इमाम मासूम ने भी एड्रेस किया है कि बहुत सारे लोग ऐसी इबादतें करते हैं जो ताजिरों वाली इबादत है। तो हम में से अक्सर ऐसे हैं जो ताजिरों वाली इबादत करने वाले हैं, यानी जब तक परवरदिगार आलम की बारगाह से हमें कन्फर्मेशन न मिले कि कुछ मिलने वाला है, उस वक्त तक शायद हम खुदा की बारगाह में जाते भी नहीं हैं। और बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो कमा हक कहूँ खुदा मुताल की बारगाह में संदा से जाए। ये जो रविश है यह फ़कत औलिया खुदा या इम्मत ताहिरीन के अंदर ही नज़र आती है कि मौला कायनात कहते हैं मैंने इसलिए इबादत की कि मैंने खुदा को लायक इबादत जाना। वरना अक्सर ऐसे हैं जो जहन्नुम के खौफ से इबादत करने वाले हम जैसे, या जन्नत की लालच के अंदर, या किसी सवाब की खातिर जो है वो इबादत करने वाले हैं। और ये बिल्कुल ऐन फितरत है, इसलिए मासूम ने इसको एड्रेस किया। अगर वाकई इतना इंपॉर्टेंट होता कि इंसान इन सारी चीज़ों से बालातर होकर इबादत करे, तो इमाम कहते कि नहीं, वो सारी की सारी इबादतें ज़ाया है, ना करो, इसी तरह इबादत करनी जैसे खुदा को लायक इबादत जानकर इबादत करनी। इमाम ने कहा कि तीन तरह के तबके हैं, हर एक अपनी अपनी कैपेसिटी के अंदर इबादत को अंजाम देता है। तो पैगंबर खुदा की बारगाह में एक शख्स आया और एक मरतबा पैगंबर खुदा के पास आकर सवाल करने लगा कि या रसूलल्लाह मुझे कोई ऐसा वजीफ़ा बताइए वो या शॉर्टकट। अच्छा, शॉर्टकट इस बात को भी जहन में रखना चाहिए कि शॉर्टकट्स जो है वो वाजिबात के अंदर कहीं पर भी आपको कोई शॉर्टकट नहीं मिलेगा, मुस्तहबात के अंदर बेशुमार शॉर्टकट्स जो है वो आपको मिलेंगे। दर हकीकत माह मुबारक रजब की ये जो इबादतें हैं ये किसी शॉर्टकट से तो कम नहीं है, ये बोनस से तो कम नहीं है कि इंसान एक छोटी सी इबादत करे और उसके बदले में परवरदिगार आलम बेशुमार उसे अता करे। तो पैगंबर की बारगाह में आया और पैगंबर से आकर सवाल करता है कि या रसूलल्लाह आप मुझे कोई ऐसा वजीफ़ा बताइए कि मैं जो है खुदा की बारगाह के अंदर जो है वो बहुत कम भेजूँ और खुदा मुझे बेशुमार अता करे। अब अगर वाजिबात की बात होती या मुस्तहबात की बात होती, मुस्तहबात की बात होती तो बहुत सारी बात हो सकती थी। अब ये शख्स आया है सीरियस नोट के ऊपर, पैगंबर से सवाल कर रहा है सीरियसली कि या रसूलल्लाह कोई ऐसा वजीफ़ा, यानी कितना आसान हो जाता है कि छोटी सी छोटी बात कह देते हैं पैगंबर और रहती कयामत तक के लिए मामला ख़त्म हो जाता है कि कुछ छोटा सा भेज दो खुदा की बारगाह में और परवरदिगार आलम तुम्हें ज़्यादा दे देगा। क्या या रसूलल्लाह कोई एक ऐसा अमल बता दीजिए कि मैं खुदा की बारगाह में कम भेजूँ और खुदा मुझे ज़्यादा भेजे। पैगंबर ने उसके सामने एक दूसरा जुमला कहा और वाकई खूबसूरत जुमला कहा, फरमाया कि अगर तुम खुदा के दिए हुए कलील रिस्क पर राज़ी हो जाओगे, खुदा तुम्हारे कलील अमल पर राज़ी हो जाएगा। अगर तुम खुदा के दिए हुए कलील रिस्क पर राज़ी हो जाओ, खुदा तुम्हारे कलील अमल पर राज़ी हो जाएगा, लिहाजा फिर जो तुम्हें देगा वो तुम्हें बहुत ज़्यादा लगेगा। लेकिन ये इंसान की फितरत है कि ये रिस्क जो उसे मिलता है, इंसान की चाहत इंसान की ख्वाहिश उसे बार बार इस बात की जानिब मुतवज्जे करती है कि नहीं मुझे कुछ और चाहिए और ज़्यादा चाहिए, इक्तफा नहीं करता, कनाअत नहीं करता। क्या जब तुम खुद अपने रिस्क के मामले में कनाअत नहीं करते तो फिर खुदावंद मुताल से भी इस बात की एक्सपेक्टेशन न करो कि वो कलील से अमल पर तुम्हारे राज़ी हो जाएगा। इसके बावजूद परवरदिगार आलम कलील अमल के बदले में कसीर इनायत करता है। तो दुआ का ये खुद जुमला जो है बड़ा लतीफ़ जुमला है कि हम खुदा की बारगाह में क्या भेज रहे हैं और खुदावंद मुताल हमें क्या दे रहा है। और उसके बाद का जो जुमला है वो इससे ज़्यादा
इंपॉर्टेंट इस उनवान से है कि उसमें जो मासूमीन ने कवर किया है जिन चीजों को, यह भी समझने की जरूरत है कि या मैं युअती मन सअला या मैं युअती मन लम यसअल हो व मन लम यारिफ हो। खुदा की खुदाई को बताया है कि परवरदिगार आलम है क्या। या मैं युअती मन सअला, ए परवरदिगार तू उसे अता करता है जो तुझसे सवाल करता है। या मैं युअती मन लम यसअल हो व मन लम यारिफ हो, परवरदिगार तू उसे भी अता करता है जो तुझे न मानता है तुझसे न तुझे पहचानता है। यानी वो परवरदिगार जो इस पूरी कायनात को चला रहा है, जो खुदा की वहदानियत का इकरार नहीं करता, जो खुदा को नहीं मानता, जो खुदा के सामने दस्ते सवाल बुलंद नहीं करता, परवरदिगार तू वो है जो उसको भी अता कर रहा है जो तुझे नहीं जानता। फिर तो हम तो तेरे जानने वाले हैं, हम तो तुझसे मांग रहे हैं परवरदिगार, हम तेरी बारगाह में मांगने के लिए आए हैं। और फिर हम सवाल करते हैं कि परवरदिगार दुनिया और आखिरत की खैर हमें अता फरमा और हमसे दुनिया के शर को दूर फरमा। और है मेरे परवरदिगार तू अता करता है, अपने फजल से मुझे जो अता कर रहा है उसमें इजाफा फरमा। और फिर मासूम ने जो ख़ास तरीका बताया कि इंसान अपनी जो है वो दाढ़ी पर हाथ रखे और उंगलियों को घुमाए और फिर इस अंदाज से कहे कि ए मेरे परवरदिगार तेरी बारगाह में इस अंदाज से मांग रहा हूँ कि यादल जलाल वल कराम यादल नामा वल जूद यादल मन वल तौल हर्रम शैबती अलन नार। कि इस महीने के अंदर जो तौबा के बारे में हमने कहा कि इस महीने का ख़ास मकसद क्या है कि अपने आप को परवरदिगार आलम की बारगाह में इस अंदाज से लेकर जाओ कि आतिश जहन्नम को अपने आप पर हराम करवाओ। तो इस दुआ का भी ये ख़ास मकसद है हर्रम शैबती अलन नार कि परवरदिगार मेरे इस जिस्म को आतिश जहन्नम के ऊपर हराम करार दे दे, कि आतिश जहन्नम जो है वो मेरे सफ़ेद बालों को न जलाए। तू साहिब एहसान है, तू एहसान करने वाला है, परवरदिगार इस माह मुबारक के अंदर मुझ पर एहसान फरमा। तो अगर देखा जाए तो इन तमाम चीज़ों के ज़रिए से ख़ास मकसद तक पहुँचाने की कोशिश की है, इंसान अपने आप को आतिश जहन्नम से बचाए, इंसान अपने आप को परवरदिगार आलम की बारगाह में उन खुश नसीब लोगों में लिखवाए कि जिनको परवरदिगार आलम ने माफ़ किया। अब जो तीसरी बात जिसके ऊपर हम फोकस कर रहे थे कि माह मुबारक रजब के अंदर रोज़ा रखने के अतबार से, इमाम अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसूल काफ़ी की रिवायत है, इमाम फरमाते हैं कि जो शख्स माह मुबारक रजब की इब्तिदा में रोज़ा रखे खुदा से रगबत की खातिर कि परवरदिगार आलम की जानिब उसकी तवज्जो हो तो परवरदिगार आलम जन्नत के दरवाजे खोल दिया करता है ऐसे शख्स के लिए कि जो माह मुबारक रजब की इब्तिदा में रोज़े रखे। फिर फरमाया जो दरमियान में रोज़ा रखे और आखिर रजब में रोज़ा रखे परवरदिगार उसे जन्नत के रखवालों में शुमार करता है, यानी उन लोगों में शुमार करता है कि जिनको एक ख़ास स्टेटस दिया गया कि जो जन्नत के हामिलीन में से हैं। और फिर फरमाया और ऐसे शख्स को परवरदिगार आलम क्या रुतबा अता करेगा इसके ज़रिए, इस शख्स के ज़रिए कि जो माह मुबारक रजब की इब्तिदा में रोज़ा रख रहा है, जो दरमियान में रोज़ा रख रहा है और जो आखिर रजब में रोज़ा रख रहा है, परवरदिगार इसके ज़रिए इसके माँ बाप की इसके बच्चों की शफाअत कर दिया करता है। यानी माह मुबारक रजब वो महीना है कि जो न फ़कत इंसान के ख़ुद के काम आने वाला है बल्कि उसके अहल आयाल के भी काम आने वाला है, वालदैन के काम आने वाला है, औलाद के काम आने वाला है। अब रिवायत का जो जुमला है वो इस अंदाज से ज़्यादा मुहिम है कि उसके माँ बाप की बच्चों की शिफात कर दिया करता है, अगर वो अहल नार में से हों तो भी उनकी बख्शिश का सबब बन जाया करता है। यानी ये रोज़ा न फ़कत खुद के काम आएगा बल्कि माँ बाप के काम आएगा, औलाद के काम आएगा, अगर अहले नार में से भी हैं तो परवरदिगार आलम इस शख्स के इस अमल के सदक़े में उनकी बख्शिश का सामान फराहम कर देगा। फिर रिवायत का जुमला ख़त्मी मरतबत अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते जो शख्स माह मुबारक रजब में रोज़ा रखे, अब इब्तिदा की बात नहीं है, इंतहा की बात नहीं है, दरमियान की बात नहीं है, माह मुबारक रजब में रोज़ा रखे ईमान के साथ परवरदिगार आलम के ऊपर ईमान रखते हुए इस यकीन कामिल के साथ कि परवरदिगार आलम की खुशनूदी का ये सबब है, अपना एहतसाब करते हुए कि मैं पहले क्या कर रहा था अब क्या कर रहा हूँ, मुहासबा कर अपनी ज़ात का, तो परवरदिगार आलम करार देता है उसके और जहन्नुम के दरमियान एक खंदक को करार देता है, खंदक बनाता है और हर खंदक ज़मीन और आसमान के
बराबर होती है। बाज़ रवायतें हैं कि इसमें परवरदिगार आलम 70 खंदकों को बनाता है और हर खंदक ज़मीन और आसमान के बराबर होती है कि ये शख्स जहन्नुम की जानिब नहीं जाने वाला, परवरदिगार आलम ने इसकी बचाव का एहतमाम फरमाया है। अब इसके बाद एक रिवायत के जो ख़ास तौर पर इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम से रिवायत है कि मासूम फरमाते जो शख्स माह मुबारक रजब में एक दिन रोज़ा रखे, शुरू में या दरमियान में या आखिर में, तो परवरदिगार मुताल बहिश्त को उसके लिए खोल दिया करता है। अमालिया शेख सुदूक के अंदर ये रिवायत मौजूद है और माह मुबारक रजब की फजीलत के अतबार से अपनी स्पीचेस के अंदर शेख सुदूक ने इसको कोट किया कि इमाम बाकर फरमाते माह रजब में एक दिन रोज़ा रखे, चाहे इब्तिदा के अंदर हो, चाहे दरमियान के अंदर हो, चाहे आखिर माह के अंदर हो, खुदा बहिश्त के लिए उसके दरवाजे खोल दिया करता है उस शख्स के लिए। और रोज़े क़यामत वो शख्स हमारे साथ होगा और हमारे दर्जे के अंदर होगा। यानी एक रोज़ा माह मुबारक रजब का इस काबिल इंसान को बनाता है कि वो रोज़े क़यामत इंशाअल्लाह अइम्मे ताहिरीन के साथ उनके दर्जे के अंदर मशहूर किया जाएगा। फिर फरमाया जो कोई दो दिन माह मुबारक रजब के रोज़े रखेगा उससे कहा जाएगा तेरा अमल परवरदिगार आलम की दहलीज पर पहुंच गया, खुदा तुम्हारे गुज़श्ता तमाम गुनाहों को माफ़ कर रहा है। यानी दो रोज़े और परवरदिगार आलम की तरफ से गुनाहों की बख्शिश का गोया सर्टिफिकेट। फिर फरमाते हैं कि जो कोई माह मुबारक रजब के अंदर तीन रोज़े रखेगा उससे कहा जाएगा कि तेरे गुज़श्ता और आइंदा के तमाम गुनाह माफ़ कर दिए गए। गुज़श्ता के गुनाह माफ़ कर दिए गए, आइंदा के गुनाह, आइंदा के गुनाह का मतलब क्या है कि लाइसेंस मिल गया। ये पहले भी मैं बयान कर चुका हूँ कि लाइसेंस नहीं मिला, परवरदिगार आलम तौफीक देगा कि गुनाह नहीं करेगा। परवरदिगार आलम तौफीक अता करेगा, उसे गुनाहों से महफूज रखेगा अनटिल और अनलेस ही कि अपने किरदार को इस अंदाज से बना ले कि इतना गुनाहों का आदी हो जाए कि परवरदिगार आलम सलब तौफीक कर ले, उसकी तौफीक सलब कर ली जाए। और ये हम सब की दुआ होनी चाहिए माह मुबारक रजब, माह मुबारक रजब के अलावा भी। और ये बारहा आप सुनते हैं कि अल्लाहुम्म रज़क़ना तौफीक अता व बुदल मासिया, के परवरदिगार हमें इताअत की तौफीक अता फरमा और मासियत से दूरी अता फरमा। तो जो तीन रोज़े रखेगा उससे कहा जाएगा तेरे गुज़श्ता और आइंदा के गुनाह माफ़ कर दे, लिहाजा अपने गुनाहगार भाइयों में से। अब ये इंपॉर्टेंट तरीन चीज़ है कि तीन रोज़ा रखने के बाद खुदावंद मुताल इस शख्स को एक स्टेटस दे रहा है, लिहाजा अपने गुनाहगार भाइयों में से जिसकी चाहो शिफात करो और अपने दोस्तों में से भी जिसकी चाहो शिफात करो। ये परवरदिगार आलम तीन रोज़े के सबब इस इंसान को स्टेटस देगा जो माह मुबारक रजब के अंदर रोज़े रख रहा होगा। और फिर रिवायत के जुमले के अगर कोई शख्स 7 दिन माह मुबारक रजब का रोज़ा रखेगा, परवरदिगार आलम जहन्नुम के 7 दरवाज़ों को उसके लिए बंद कर देगा। यानी इंसान के लिए जहन्नुम के 7 दरवाज़े बंद कर दिए जाएंगे। और फिर फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स माह मुबारक रजब के अंदर 8 रोज़े रखेगा, 8 रोज़े, परवरदिगार आलम उसके लिए जन्नत के 8 दरवाज़े खोल देगा और मुनादी निदा देगा कि जन्नत में जिस दरवाज़े से चाहो दाखिल हो जाओ, परवरदिगार आलम ने इन दरवाज़ों को तुम्हारे लिए खोला हुआ है। तो ये माह मुबारक रजब के रोज़ों के अतबार से ख़ास ताकीद जो वारिद हुई है उनमें से एक ये रवायत। अब एक और रवायत जो ख़ास तौर पर वारिद हुई है माह मुबारक रजब के अतबार से और ख़त्मी मरतबत अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू सईद खुदरी पैगंबर के एक सहाबी हैं, इनसे ये रिवायत जो है वो मिली है और उसमें पैगंबर ने बाकायदा तौर पर 30 दिन के जो रोज़े हैं, यानी 30 रोज़े अगर कोई रखता है तो उन 30 रोज़ों के परवरदिगार आलम क्या सवाब अता फरमाएगा, उन 30 रोज़ों के अतबार से परवरदिगार आलम के सवाबात का तस्करा किया है इमाम मासूम ने। एक मरतबा दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। कि अबू सईद खुदरी ये बयान फरमाते हैं कि पैगंबर खुदा की खदमत में मौजूद था और पैगंबर माह मुबारक रजब के अतबार से इरशाद फरमा रहे थे और पैगंबर ने इस अंदाज से तस्करा किया इस माह मुबारक का कि इस महीने की जानब मुतवज्जे हो
ये अल्लाह ताला की रहमत का महीना है और परवरदिगार आलम इसमें रहमतों की मूसलाधार बारिश करता है। और इस्लाम की आमद के बाद इसकी ताज़ीम में मज़ीद इजाफा हुआ है। जैसे कि हमने अर्ज़ किया, जो पैगंबर की इस रिवायत से पहले जिस आयत का हमने तस्करा किया था सूरह मुबारक तौबा की, कि ये मुबारक महीनों में से था, उन महीनों में से था कि जिनको परवरदिगार आलम ने ख़ास तौर पर एहतराम दिया है। पैगंबर ने फरमाया कि इस मुबारक महीने के अंदर इस्लाम के बाद इसकी अजमत के अंदर और इजाफा हुआ है। और उसके बाद फिर पैगंबर ने और बहुत सारी इसकी तफासिल को बयान करना शुरू किया। इस अंदाज से भी पैगंबर का जुमला मिलता है कि ये वो महीना है कि जिन महीनों के अंदर परवरदिगार आलम रहमतों का नुज़ूल इस अंदाज से करता है कि मुनानी निदा देता है कि कौन है जो मदद करने के लिए आए। इसी तरह की एक रिवायत माह मुबारक के शबान के अतबार से भी मिलती है कि कौन है जो मदद करने के लिए आए। और जब किसी ने पूछा कि पैगंबर मदद किस तरह हो सकती है, कि इस महीने के अंदर रोज़ा रखो और हमारी मदद फरमाओ, तो एक ख़ास रिवायत जो इस हवाले से लिखी गई है अबू सईद खुदरी के अतबार से। और उस रिवायत से पहले अमीर कायनात की एक रिवायत का तस्करा कर दिया जाए, ताकि उसके बाद फिर हम बाकायदा इस रिवायत के ऊपर आएँ और उसमें जिस हद तक हम बयान कर सकें उसको बयान करें कि अमीर कायनात ने भी माह मुबारक रजब के अतबार से रोज़ों के अतबार से ख़ास तौर पर एक ताकीद फरमाई कि फरमाया कि जो माह मुबारक रजब में अव्वल अशरे में या दरमियानी अशरे में या आखिरी अशरे में रोज़ा रखे। अभी तक एक एक रोज़े की बात हो रही थी, इब्तिदा में, दरमियान में, आखिर में, का पहले अशरे के अंदर, दरमियानी अशरे के अंदर, आखिरी अशरे के अंदर अगर कोई रोज़ा रखे, परवरदिगार आलम उसके गुनाहों को माफ़ कर दिया करता है। और अगर कोई पहले अशरे में तीन रोज़े रखे, दरमियानी अशरे में तीन रोज़े रखे या आखिरी अशरे में, या तीन रोज़े रखे किसी भी एक अशरे के अंदर, परवरदिगार उसके गुज़श्ता और आइंदा गुनाहों को माफ़ कर दिया करता है, जिस तरह के पहले हमने बयान फरमाया। उसके बाद फरमाया जो कोई माह रजब की एक शब खुदा की इबादत करते हुए गुजारे, यानी कि एडिशन है इस रवायत के अंदर, इसलिए इसको हमने आपके सामने बयान किया कि अगर कोई एक शब खुदावंद मुताल की इबादत के लिए गुजारे, बेशुमार शबें आएंगी जिसमें आपको इबादत का मौका मिलेगा। मसलन 13 रजब की रात है, इबादत करने का मौका मिल जाएगा। इसी तरीके से 27 रजब की शब है, इबादत करने का मौका मिल जाएगा। तो फरमाया खुदा उसे दोज़ख़ से आज़ादी इनायत फरमाएगा, यानी वो महीना है कि जिसके अंदर शब्बेदारी खुदावंद मुताल की बारगाह के अंदर इबादत के लिए ये भी दोज़ख़ से निजात का बाइस है। फरमाया अगर कोई एक शब खुदा की इबादत करे, खुदा उसे दोज़ख़ से आज़ादी देगा और 70,000 गुनाह गारों के लिए उसकी शिफात को परवरदिगार आलम कबूल करेगा। यानी अभी तक तीन रोज़ों के बाद खुदावंद मुताल स्टेटस दे रहा था कि अपने अहल वयाल को, अपने बच्चों को आतिश जहन्नुम से निजात दिलाओ, अपने दोस्तों को आतिश जहन्नुम से निजात दिलाओ। फरमाया 70,000 गुनाहगारों की शिफात के लिए एक शख्स काम आएगा कि जो एक शब माह मुबारक रजब के अंदर जाकर इबादत को अंजाम दे रहा होगा। फिर फरमाया कि जो इस राह खुदा में इस महीने के अंदर सदका देगा, खुदा रोज़े क़यामत उसे ऐसे सवाब से सरफराज फरमाएगा जो न किसी ने देखा होगा न किसी ने दर किया होगा। यानी ऐसा सवाब कि जिसको लोग दर नहीं कर सकते, परवरदिगार आलम वैसा सवाब उसे अता करने वाला है। तो ये वो रिवायत है कि जिसको ख़ास तौर पर तस्करा किया है इस उन्वान से कि माह मुबारक रजब के अंदर परवरदिगार आलम की बारगाह में अगर इंसान इबादत गुजार बने, रोज़ा रखे, तो परवरदिगार आलम के संदाज से उसे अता फरमाता है। एक मर्द दुरूद पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। ठीक है, अब इसके बाद अबू सईद खुदरी की रिवायत, जो पैगंबर की बारगाह में तशरीफ लाए, पैगंबर ने फरमाया कि रजब खुदा के नज़दीक महबूब और बुजुर्ग महीना है। बहुत तेज़ी के साथ गुजरूंगा क्योंकि बहुत सारी इसमें रिवायतों के अतबार से बहुत डिटेल मौजूद है, सिर्फ बयान करता जाऊँगा ताकि आप लोग समाप्त करते रहें कि खुदा के नज़दीक माह मुबारक रजब की फजीलत बहुत ज़्यादा है। ज़माने जाहिलियत के अंदर भी इसको एहतराम हासिल था और इस्लाम के बाद इस महीने के अंदर और इजाफा हो गया इसकी अजमत के अंदर, इसके एहतराम के अंदर। फिर फरमाया आगा रहो तुम में से जो कोई भी परवरदिगार आलम की खुशनूदी की खातिर इस माह मुबारक रजब के अंदर रोज़ा रखेगा तो वह खुदा की खुशनूदी का हकदार होगा और रोज़े क़यामत उसका ये रोज़ा खुदा के गुस्से को ठंडा करने का सबब होगा। यानी इंसान का कोई एक ऐसा अमल के जिसके सबब वो परवरदिगार आलम की सज़ा का इस्तेहकाक रखता होगा, परवरदिगार आलम की सज़ा उसे मिलने वाली होगी, ये रोज़ा सबब बनेगा कि परवरदिगार आलम इस सबब से कि तूने माह मुबारक रजब के अंदर रोज़ा रखा था
उस पर नज़र करम फरमाएगा, उस पर गुस्सा नहीं करेगा और ख़ुदा की ठंडक का सबब होगा। और ये दरवाज़ा दोज़ख को बंद करने का सबब बनेगा, ये रोज़ा के जो इस महीने के अंदर वो अंजाम देगा। फिर फरमाया इस उनवान से कि अगर तमाम ज़मीन को सोने से पुर कर दिया जाए तब भी इस महीने के एक दिन के रोज़े का सवाब हासिल नहीं किया जा सकता। परवरदिगार आलम इतना अता करने वाला है इस महीने के एक रोज़े के सबब कि अगर इस पूरी कायनात की ज़मीन को सोने से पुर कर दिया जाए तो भी इस एक दिन के रोज़े से बेहतर वो नहीं है। और इसका अजर नेकी के अलावा कुछ नहीं है जो परवरदिगार आलम ने इसके लिए लिखी है। और ये उस सूरत में है कि उसे खालिस खुदा की तरफ रजा के लिए रखा जाए, खुशनूदी खुदा की खातिर अंजाम दिया जाए कि मेरे परवरदिगार मैंने सिर्फ इसलिए इस रोज़े को अंजाम दिया है कि तेरी खुशनूदी का तलबगार हूँ। और फिर फरमाया कि माह रजब के रोज़े के इफ्तार के बाद उस शब में खुदा उस शख्स की 10 दुआएं मुस्तजाब करता है। यानी अभी तक सिर्फ रोज़े की बात थी, फरमाया रोज़ा रखने के बाद जब इफ्तार कर लोगे उस शब के अंदर जो दुआ मांगोगे खुदा 10 दुआएं तुम्हारी कबूल फरमाएगा। और अगर वो बंदा दुनिया के नक्स से इसका अजर चाहेगा तो खुदा उसे अता करेगा। यानी अगर कोई शख्स कहे कि नहीं मुझे आखिरत में नहीं परवरदिगार दुनिया में चाहिए, परवरदिगार उसे दुनिया के अंदर जो है वो अता फरमाएगा, उसकी दुआओं को मुस्तजाब फरमाएगा, उसे अता करेगा। अगर वो दुनिया के अंदर मुतालबा नहीं करता तो परवरदिगार आलम आखिरत में उसके लिए इसका बेहतरीन ज़खीरा रखेगा जो रोज़े क़यामत उसके लिए आमादा होगा। और इस रोज़े के बदले में खुदा वंदे मुताल जो अदर देने वाला है कि ये कि खुदा ऐसे बंदे को जो रोज़ा रख रहा है इस माह मुबारक के अंदर, औलिया खुदा के अंदर, असफिया खुदा के अंदर अपने दोस्तों की मानिंद शुमार करता है और उसकी दुआओं को मुस्तजाब फरमाता है। ये वो शख्स है जो माह मुबारक रजब के अंदर एक रोज़ा रखे। फिर फरमाया कि अगर कोई शख्स माह मुबारक रजब के अंदर दो रोज़े रखे और दो रोज़े रखे तो परवरदिगार आलम उसे वो अजर अता करेगा कि ज़मीन व आसमान के बरगुजीदा बंदे, यानी वो अफराद के जो खुदावंद मुताल की बारगाह में एक स्टेटस रखते हैं, जिनको परवरदिगार आलम ने एक मोहतरम शख्सियत करार दिया है, उसके एहतराम का हिसाब लगाने से कासिर रहेंगे। यानी खुदावंद मुताल इतनी इज्जत अता करेगा कि ज़मीन व आसमान के बरगुजीदा बंदे भी उसके एहतराम को गिनने से कासिर रहेंगे। खुदा इस बंदे की उम्र को दराज कर देगा, उम्र बढ़ानी है सिला रहम अपनी जगह पर एक उसूल है, और दूसरी चीज़ माह मुबारक रजब के अंदर दो रोज़े कम से कम रखे। और फिर फरमाएं कि उससे सादिकीन की उम्र भर की नेकियों का सवाब इनायत करेगा, जो खुदा की बारगाह में सादिकीन हैं उनकी जो नेकियां हैं उसके बराबर परवरदिगार आलम नामे आमाल में सवाब लिखेगा। और रोज़े क़यामत वो सादिकीन के साथ लोगों की शिफाअत करने वालों में शुमार फरमाएगा। ये सादिकीन कौन से लोग हैं? ये परवरदिगार आलम के वो ख़ास बंदे हैं कि जिनके बारे में परवरदिगार आलम कुरान करीम में इरशाद फरमाता है कूनू मअस सादिकीन, सच्चे लोगों के साथ हो जाओ, अहले बैत अथार और अहले बैत के खानवादे के वो ख़ास अफराद के जिनको परवरदिगार आलम ने ये स्टेटस अता किया है। रोज़े क़यामत उनके साथ न फ़कत मशहूर किया जाएगा बल्कि उनके साथ लोगों की शिफात करने का हक भी परवरदिगार आलम इसे अता फरमाएगा। इसके बाद फरमाया कि जो शख्स माह मुबारक रजब के अंदर तीन रोज़े रखे परवरदिगार आलम उसे क्या अता फरमाएगा? फरमाएगा कि परवरदिगार आलम जन्नत खुदा इसके और दोजख के दरमियान एक खंदक को खोद देगा और 70 साल की मुसाफत के बराबर एक पर्दे को हायल कर देगा कि ये शख्स जहन्नुम से दूर हो जाएगा। और फिर जब ये रोज़ा मुकम्मल होगा तीसरा इसका, परवरदिगार आलम तीसरे रोज़े के मुकम्मल होने पर एक जुमला ऐसे कहेगा जो रवायतों के अंदर इस अंदाज से लिखा हुआ है कि लकद वजब हक्कुका अलैया, कि बतहकीक तेरा हक मुझ पर वाजिब हो गया है। कौन कह रहा है? खुदा कह रहा है। किसके लिए कह रहा है? जिसने तीन रोज़े रखे, कि तेरा हक मुझ पर वाजिब हो गया है। वह वजब तो लका मोहब्बती व विलायती, बस मुझ पर वाजिब हो गई कि मैं तुझसे मोहब्बत करूं और तेरे लिए अपनी विलायत रखूं, तेरी विलायत मुझ पर मोहब्बत, तेरी मोहब्बत और विलायत मुझ पर वाजिब हो गई है। अशहदुकुम या मलाइकती, अपने मलाइका को मुखातिब करेगा और कहेगा ए मलाइका गवाह रहो। क्या गवाह रहो? इन्नी कद गफर, तो मैंने माफ़ कर दिया है इसके पुराने गुनाहों को भी और आइंदा के लिए भी इसे तौफीक दी है कि गुनाहों से महफूज रहेगा। तो ये तीन दिन का रोज़ा परवरदिगार आलम की बारगाह के अंदर एक ऐसी खंदक के खोदने का सबब बनेगा जो 70 साल की मुसाफत दूर कर देगी इसको जहन्नुम से,
और इफ्तार के वक्त परवरदिगार आलम फरमाएगा कि मुझ पर तेरी विलायत की मोहब्बत का हक लाजिम है, ऐ मेरी फरिश्तों गवाह रहो मैंने इसके गुज़श्ता तमाम गुनाहों को माफ़ कर दिया और आइंदा गुनाहों को भी माफ़ करता हूँ, इन्हें तौफीक अता करता हूँ कि गुनाहों को अंजाम नहीं देगा। चौथे रोज़े का सवाब, यानी चार रोज़े अगर कोई रखता है तो परवरदिगार आलम उसे क्या सवाब अता फरमाएगा, फरमाया कि अगर कोई शख्स चार दिन रोज़े में गुजारता है तो परवरदिगार आलम तमाम बलाओं, बीमारियों, जिजाम बरस और फितने दज्जाल और अजाब कब्र से महफूज रखेगा। आज के दौर के अंदर सबसे बड़ा फितना क्या है? शैतान का फितना है, यह दज्जाली फितना है कि जिसके अंदर मुसीबतें आपके सामने आ रही हैं, किसी बीमारी की सूरत के अंदर, मीडिया की सूरत के अंदर, मुख्तलिफ कैफियतों के अंदर आपके सामने हैं। हम में से हर एक महफूज रहना चाहता है कि आज के दौर के अंदर फितने से महफूज रहे, अजाब कब्र से हम सब महफूज रहना चाहते हैं। का जो शख्स चार रोज़ा रखेगा परवरदिगार आलम उसे इन तमाम बीमारियों और बलाओं से भी महफूज रखेगा और फितने से भी महफूज रखेगा और उसके नामे आमाल के अंदर तवाबीन का अजर परवरदिगार आलम तहरीर फरमाएगा। जिस तरीके से रोज़े क़यामत इबादत गुजारों को परवरदिगार आलम अजर अता फरमाने वाला है, उसी तरीके से इसे भी अजर अता फरमाएगा। और फिर पाँचवें रोज़े के ऊपर मासूम का जुमला ये है, पैगंबर फरमाते हैं कि जो शख्स माह मुबारक रजब के अंदर पाँच दिन रोज़े में गुजारेगा तो खुदा पर लाजिम है कि वह उसे रोज़े क़यामत खुशनूद करेगा, उसका चेहरा चौदहवीं के चाँद की मानिंद जो है परवरदिगार आलम चमकता हुआ रखेगा और उसके हिसाब के अंदर एक बहुत बड़े पहाड़ के जर्रात के बराबर सवाब को लिखा जाएगा। कोहे आलिश का नाम रिवायत के अंदर तहरीर किया है कि कोहे आलिश के जर्रात के बराबर परवरदिगार आलम सवाब लिखेगा और उसे बेहिसाब बहिश्त के अंदर दाखिल किया जाएगा और कहा जाएगा जो चाहते हो अपने परवरदिगार आलम से तलब करो, तुम्हारा परवरदिगार तुम्हें अता करेगा। पाँच रोज़ों के सवाब के बदले में परवरदिगार आलम ये अता फरमाएगा। इसके बाद छः रोज़े अगर कोई रखता है तो फरमाया कि अगर कोई शख्स छः दिन रोज़े में गुजारे माह मुबारक रजब के अंदर, यानी इसमें ऐसा नहीं है कि मुसलसल पाँच हर दिन रोज़ा रखे, मतलब छः रोज़े पूरे महीने के अंदर रखे तो परवरदिगार आलम ये सवाब दे रहा है। इसकी इंतहा तीस तक लगेगा कि अगर फ़र्ज़ कीजिए कोई तीस रोज़े रखता है तो परवरदिगार आलम क्या सवाब देगा। तवील रिवायत है, मुख्तसरन जितना हम इसको कवर कर सकते हैं, एक आध दो मिनट जो हमारे पास बाकी है इसके अंदर हम मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। दो तीन और बातें कि अगर कोई शख्स माह मुबारक के रमज़ान के छः रोज़े रखे और छः दिन रोज़ों में गुजारे तो मासूम फरमाते जब अपनी कब्र से बरामद होगा तो नूरानी चेहरा लिए होगा और आफ्ताब उसके नूर के सामने मान होगा, यानी सूरज जिसकी रोशनी से पूरा खित्ता नूरानी हो जाता है इसके नूर के सामने सूरज की रोशनी मान पड़ रही होगी। उसको परवरदिगार आलम ऐसा नूर अता करेगा कि हाजरीन क़यामत उस नूर से इस्तेफादा करेंगे और एक ऐसी अमान अता की जाएगी कि पुल सिरात से बेहिसाब गुजर जाएगा और उसकी नाफरमानियों को परवरदिगार आलम माफ़ फरमाएगा। ये माह मुबारक रजब के एतबार से अहमत आहिन की रिवायतों के जुमले मिलते हैं जो आपकी समातों की नज़र किए गए। परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ है कि परवरदिगार हम सबको माह मुबारक रजब की बरकतों को रहमतों को हासिल करने की तौफीक अनायत फरमाएँ, इस माह मुबारक को बेहतरीन तरीके से गुजारने की तौफीक अनायत फरमाएँ, इस माह मुबारक के ज़रिए से खुदा का खुर्ब हासिल करने की तौफीक अनायत फरमाएँ, खुदावंद मुताल की रज़ा की खातिर अपने अमाल को अंजाम देने की तौफीक अनायत फरमाएँ। और परवरदिगार आलम अगर इस माह मुबारक के अंदर हमको इस दुनिया से उठा ले तो परवरदिगार आलम ये जो इबादतें की हैं इनको ज़खीरा आखिरत करार फरमाएँ। परवरदिगार आलम हम सबको अहले बैत अतहार के बेहतरीन मानने वाले और एतिकाद गुजारों में शुमार फरमाएँ। परवरदिगार आलम हम सबको इमाम ज़माना के हामी और नासिरों में शुमार फरमाएँ।